like I am having 1 by 2 and minus 3 by 2. अभी हम commutativity multiplication के लिए भी check कर रहे हैं. Commutative property को हम multiplication के लिए भी check कर रहे हैं. Means we can write in this way also. अब हम check करेंगे, verify करेंगे. LHS and RHS अगर equal आ जाते हैं, means we can say that commutative law जो है multiplication के लिए applicable है. In multiplication, what we generally do? Numerator will multiply to the numerator. Means, इसको और अच्छे से लिख लेते हैं. 1 into minus 3 upon denominator will be multiplied to the denominator. 1, 3 is a 3, so minus 3 upon 4. This is our LHS. Similarly, we'll solve here also. Minus 3 upon 4. Now, what you are observing? The LHS is minus 3 upon 4 and RHS is also minus 3 upon 4. What it shows? It shows that commutative law is applicable for multiplication. एक और example ले लें जिससे आपको कोई confusion ले. हम दोनों ही negative ले लेते हैं, right? Commutative लगाएंगे means हम terms को exchange करेंगे. A into B की place पे हमने B into A करा. But we should have equal answer. तभी हम कह पाएंगे कि commutative law is following for commutative is for multiplication also. यहाँ पर क्या होगा हमारा? Numerator will multiply to the numerator. Minus 2 and minus 5 will give you 10 upon 12. यहाँ पर भी similarly ऐसे होगा minus 2. देखिए minus 5 minus 2 is minus 10 upon 4 3s are 12. So, sorry, minus 10, plus ho jayega. Yahan pe bhi plus 10 and here also plus 10. And plus we never show, so that's why it is 10. So, LHS is 10 by 12. RHS is also 10 by 12. Means, this is applicable for multiplication. Commutative property is applicable for multiplication. In short, we can say we are having two rational number A by B and C by D. So, we can write in this way also. Okay? Means, what the conclusion? The conclusion is rational number is following commutative law for addition and multiplication, but not following for subtraction. Okay? Minus ke liye applicable nahi hai. So, ye humne property ko revise kiya. So, commutative property for multiplication, हम एक दो example और देखेंगे, जिसके थ्रू हमको एकदम concept clear हो जाए, कि जो हम property देख रहे हैं, वो किस-किस उसके expression के लिए, किस-किस sign के लिए applicable है, like this. What commutative law says, कि आप इनको exchange कर दीजिए, इनकी place को exchange करके check करिए, कि whether they are giving the same answer or not, right? इनको हम solve करेंगे, numerator will multiply to the numerator and denominator will multiply to the denominator. Similarly, upon, अब LHS, RHS हमें same मिलना चाहिए, 7, 6, 42, but minus 42, because it is minus 7. Similarly, 6, 7, 42, again, we'll get the minus sign. What it shows? LHS equals to RHS. एक और example के through, last, जिससे आपको property पूरी अच्छी तरीके से revise हो जाए. 8 upon minus 9 multiply by 4 upon 7. हमें commutative check करना है, तो हम इनकी position को exchange कर देंगे. Multiply by 8 upon minus 9. अब हम देखेंगे LHS और RHS same आता है या नहीं. But before solving, या तो denominator हम negative ही रहने दें, या मैंने आपको जैसा बताया कि sign को हम ऊपर भी shift कर सकते हैं, जो आपको convenient हो. अभी फिलहाल के केस में मैं numerator को numerator से multiply कर देती हूँ and denominator को denominator से. 8 4 is 32 and 9 7 is 63. This minus sign and minus will be cancelled and your final answer is 32 upon 63. Now let me check what RHS is giving.
minus 4 into 8 upon 7 into minus 9. स्टूडेंट जहां भी नेगेटिव साइन आ रहा है हमेशा कोशिश करिए कि उनको हम ब्रैकेट में रखें, उससे थोड़ा हमारा कॉम्प्लिकेशन है वो जो कम हो जाता है. 8 4 जा 32, 7 9 जा 63. हेयर ऑल्सो नेगेटिव नेगेटिव विल बी कैंसिल एंड योर फाइनल आंसर इज 32 अपॉन 63. सी LHS इक्वल्स टू RHS आ गया. मींस हमने चार पांच क्वेश्चन के थ्रू अलग अलग साइन अलग अलग न्यूमरेटर डिनोमिनेटर लेके भी चेक किया कि फॉर मल्टीप्लीकेशन कम्यूटेटिव लॉ इज अप्लाई, राइट. नाउ फोर्थ एक्सप्रेशन ऑफ मैथमेटिक्स, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन, डिवाइड. व्हाट हैपन विद डिवाइड? अब हम डिवाइड के लिए भी तो चेक करेंगे. जब हमने प्लस के लिए चेक किया, माइनस के लिए चेक किया, मल्टीप्लीकेशन के लिए चेक किया, देन वी नीड टू चेक फॉर डिवाइड ऑल्सो. हम उस ऑपरेशन को कैसे छोड़ दें, राइट. सो वील चेक डिवाइड. डिवाइड कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो नहीं करता है. इसमें लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू राइट हैंड साइड नहीं आएगा, दोनों के आंसर डिफरेंट आएंगे. बट स्टिल हम चेक करके खुद प्रूफ करके देखेंगे कि इट इज अप्लाइंग और नॉट. ठीक है, अभी हम डिवाइड के लिए सॉल्व कर रहे हैं. क्वेश्चन है माइनस फोर फाइव अपॉन फोर डिवाइडेड बाय थ्री अपॉन सेवन. सबसे पहले हमें इसमें कम्यूटेटिव लॉ अप्लाई करके देखना है, तो हम क्वेश्चन को इस तरह से लिखेंगे. ठीक है, मीन्स टर्म्स को हमने एक्सचेंज कर दिया. लाइक ए डिवाइडेड बाय बी था और हमने बी डिवाइडेड बाय ए कर दिया. एंड अब हम चेक करेंगे वेदर दे आर गिविंग इक्वल आंसर और नॉट इक्वल आंसर. ठीक है, आप देखिए सबसे पहले डिवाइड सॉल्व करने का देयर इज ओनली वन वे. वी नीड टू कन्वर्ट डिवाइड इनटू मल्टीप्लीकेशन. एंड आफ्टर कन्वर्टिंग क्या होता है, अब मैं आपको बता चुकी हूं, इसका क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा. डिनोमिनेटर न्यूमरेटर की प्लेस को रिप्लेस करेगा, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की प्लेस को रिप्लेस करेगा. डिवाइड को सॉल्व करने के लिए हमने पहले भी बहुत सारे एग्जांपल लिए हैं और अभी हम और लेंगे. जब भी हम दो रैशनल नंबर या फ्रैक्शन का डिवीजन सॉल्व करते हैं, सो देयर इज ओनली वन वे टू सॉल्व. फर्स्ट वी हैव टू कन्वर्ट डिवाइड इनटू मल्टीप्लाई, मींस डिवाइड के प्लेस पे हमने मल्टीप्लीकेशन लिख दिया. बट हाउ इट इज पॉसिबल, ऐसा तो हम कर नहीं सकते. यहाँ पर डिवाइड है और हम उसकी जगह ऐसे कैसे मल्टीप्लाई लिख सकते हैं, नहीं. सो वट विल डू, विल रेसिप्रोकेट द सेकेंड टर्म. ठीक है, तो हमने यहां पर रेसिप्रोकेट कर दी. अभी हम इसको सॉल्व करेंगे. माइनस फाइव इंटू सेवन अपॉन फोर इंटू थ्री, इट विल गिव फाइव सेवन जा 35 अपॉन 12. दिस इज योर LHS. नाउ राइट हैंड साइड अगेन डिवाइड. डिवाइड को सॉल्व करने का देर इज ओनली वन वे, वी हैव टू पुट द साइन मल्टीप्लाई. जैसे ही आप मल्टीप्लाई साइन लगाएंगे, टर्म जो है वो रेसिप्रोकेट होगी ही होगी. ठीक है, अब हम इसे सॉल्व करेंगे. इट विल गिव 4 3 जा 12, 7 5 जा माइनस 35. तो यहां पर क्या हुआ, आंसर इज टोटली डिफरेंट. इन LHS वी हैव माइनस 35 अपॉन 12. In RHS we have 12 upon minus 35. These are not equal. It is not verifying, right? These two terms never will be equal, right? ये दोनों जब equal ही नहीं है तो divide क्या हुआ, commutative law को follow नहीं कर रहा. एक और practice करेंगे सब. Like I am having 3 by 8 and minus 5 by 8. राइट, मुझे इसमें कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी लगा के चेक करना है कि इट इज फॉलोइंग और नॉट. अभी हम इक्वल लिख रहे हैं बट हमें पता है कि वो इक्वल नहीं आएगा, है ना, बिकॉज डिवाइड नेवर फॉलोज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. माइनस थ्री अपॉन एट, दिस इज आवर क्वेश्चन. वी नीड टू वेरीफाई वेदर दे आर इक्वल और नॉट. पहले हम इसे सॉल्व करेंगे. माइनस थ्री अपॉन एट, डिवाइड को सॉल्व करने के लिए विल कन्वर्ट डिवाइड इनटू मल्टीप्लाई, ये रेसिप्रोकेट हो जाएगा. फाइन,
Now numerator will multiply to the numerator. Similarly, denominator. It will give you minus 24 upon 8 5 is 40. Minus minus will be cancelled. 24 और 40 आगे फर्दर सॉल्व हो सकते हैं. आप चाहें तो इसे सॉल्व करें, आप चाहें तो इसे भी यहीं छोड़ सकते हैं. ठीक है, नाउ आई विल सॉल्व राइट हैंड साइड. डिवाइड इज मल्टीप्लाई 8 अपॉन माइनस 3. देखिए माइनस 40 अपॉन माइनस 24. माइनस माइनस विल बी कैंसिल, बट हेयर द आंसर इज 24 अपॉन 80 इन LHS and RHS. LHS is giving the answer 24 upon 40 and RHS is giving answer 40 upon 24. Are they equal? No. Means hame verify karna tha and it is not verifying because these two terms are not equal. So student, the conclusion is commutative law for rational numbers, right? We have four kind of operation: plus, minus, multiplication and division. So commutative law is following addition and multiplication, but it is not following for subtraction and division. Subtraction and division mein law nahi lag raha hai, applicable nahi ho raha hai, keval plus or multiplication mein hi ho raha hai. Now abhi to humne rational numbers ke do do terms hi liye. We had only two fractions, उनको हमने प्लस किया, मल्टीप्लीकेशन, डिवीजन एंड सब्ट्रैक्शन एक्सेट्रा. नाउ आई एम टेकिंग थ्री टर्म्स, मींस थ्री फ्रैक्शंस. माइनस टू अपॉन थ्री प्लस थ्री अपॉन फाइव प्लस माइनस फाइव अपॉन सिक्स. ठीक है, ब्रैकेट पोजीशन इज लाइक दिस एंड माइनस फाइव अपॉन सिक्स. अब कम्यूटेटिव के बाद आगे बढ़ते हैं. एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो हमने ऑलरेडी पढ़ी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सेज इफ वी आर हैविंग थ्री रैशनल नंबर्स एंड द ब्रैकेट पोजिशन इज लाइक दिस एंड अगेन वी आर हैविंग द सेम नंबर द ब्रैकेट पोजिशन इज लाइक दिस, they will give the same answer. Means LHS will be equal to the RHS. ये हमने already property में पढ़ा. अब हम इसको verify करके देखेंगे, right? The bracket position change कर दिया. And now we'll check. The first we'll solve LHS. Minus 2 upon 3. We'll open the bracket. इसको हम पहले solve करेंगे. 3 upon 5 plus minus is minus 5 upon 6. ब्रैकेट प्रायोरिटी बॉडमस के थ्रू हमने ली कि फर्स्ट हम इस पार्ट को ही सॉल्व करेंगे, इसको एज इट इज कॉपी करेंगे बिकॉज बॉडमस सेज फर्स्ट वी हैव टू ओपन द ब्रैकेट. ठीक है, अभी ये एज इट इज कॉपी. नाउ हेयर द एलसीएम इज 30. 5 एंड 6 का एलसीएम क्या होगा? 30. 5 6 जा 30, सो वी विल गेट 3 इनटू 6. 6 5 जा 30, राइट. नाउ 6 3 जा 18 माइनस 25 अपॉन 30. ठीक है, नाउ माइनस 2 अपॉन 3 प्लस 18 माइनस 25 इज माइनस 7 अपॉन 30. ठीक है, इसको हम कंटिन्यू करेंगे. पहले हम पूरा LHS सॉल्व करेंगे. 2 माइनस 2 अपॉन 3 प्लस माइनस इज माइनस 7 अपॉन 30. नाउ द एलसीएम ऑफ 3 एंड 30 इज 30. 3 10 जा 30, सो वी विल गेट दिस 31 जा 30. ठीक है, दिस इज माइनस 20 माइनस 7 अपॉन 30. So your answer is minus 27 upon 30. 30 and 27 both are coming in the table of 3. तो ये further solve होगा? Yes.
सो 3 से हम इसको डिवाइड करेंगे, 3 9 जा 27, 3 10 जा 30, ठीक है, दोनों कैंसिल आउट होंगे सेम टर्म 3 से, एंड फाइनली योर आंसर इज माइनस 9 अपॉन 10. दिस इज LHS आंसर. ये जो आया है ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड का आंसर है, जहां ब्रैकेट जो है लास्ट दो टर्म्स पे थे. अब हम फर्स्ट सेकेंड पार्ट सॉल्व करेंगे. सेकेंड पार्ट में मीन्स RHS में ब्रैकेट प्रायोरिटीज ऐसे हैं, प्लस 3/5 प्लस माइनस 5/6, फाइन. अब हम इसे सॉल्व करेंगे. यहाँ पर डायरेक्टली इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, 15 माइनस 2, 5 3 5 जा 15, तो 5 मिल जाएगा हमें, 5 3 जा 15, प्लस माइनस इज माइनस एज इट इज कॉपी. नाउ माइनस 10 प्लस 9 अपॉन 15, ये वाला पार्ट कॉपी. नाउ माइनस 10 प्लस 9 इज माइनस 1 अपॉन 15, माइनस 5 अपॉन 6. अब हमें इसे आगे सॉल्व करना होगा, क्योंकि दोनों एलसीएम जो है वो डिफरेंट है. 15 एंड 6 का एलसीएम जो है वो कितना आएगा, 30. 15 टू जा 30, सो वील गेट माइनस 1 इंटू 2, 6 5 जा 30, फाइन. इसको हम यहां कंटिन्यू कर रहे हैं, माइनस 1 एंड 2 इज माइनस 2, माइनस 25 अपॉन 30, सो फाइनली इट इज माइनस 27 अपॉन 30. सेम कैंसिलेशन, 3 9 जा एंड 3 10 जा, सो फाइनली योर आंसर इज माइनस 9 अपॉन 10. देखिए ध्यान से, वी हैड थ्री फ्रैक्शंस मीन्स थ्री रैशनल नंबर्स, ब्रैकेट की पोजीशन हमने चेंज करी, सॉल्यूशन करते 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 फाइनली वी गॉट द सेम आंसर. व्हाट इट शोज, इट शोज दैट एसोसिएटिव प्रॉपर्टी रैशनल नंबर फॉलो करता है, एप्लीकेबल होती है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉर एडिशन. ठीक है, तो ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी का रिवीजन था. आप सब्ट्रैक्शन के लिए मैं आपके लिए वर्क छोड़ती हूँ, मैं एक क्वेश्चन दे रही हूँ, दैट क्वेश्चन यू विल सॉल्व एट होम एंड यू विल चेक पर्सनली वेदर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी इज एप्लीकेबल फॉर सब्ट्रैक्शन और नॉट, राइट. द क्वेश्चन इज माइनस 2 अपॉन 3 माइनस माइनस 4 अपॉन 5 माइनस 1 अपॉन 2. दिस इज लेफ्ट पार्ट एंड ब्रैकेट पोजिशन चेंज माइनस 1/2. क्या ये इक्वल होंगे या नॉट इक्वल होंगे, इट इज वर्क फॉर यू. आप इसको सॉल्व करके देखेंगे LHS और RHS इक्वल आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ठीक है. अब हम मल्टीप्लिकेशन के लिए चेक करेंगे. लेट्स चेक फॉर मल्टीप्लिकेशन. आई एम राइटिंग इन शॉर्ट मल्टीप्लिकेशन, ठीक है. क्वेश्चन इज माइनस 7/3 मल्टीप्लाई बाई 5/4 2/9. ब्रैकेट प्रायोरिटी इज लाइक दिस. नाउ मल्टीप्लाई बाय 5/4 एंड 2/9. प्रायोरिटी चेंज. इन दोनों को हम चेक करके देखेंगे कि वेदर दे आर गिविंग इक्वल आंसर और नॉट, मीन्स LHS इक्वल्स टू RHS और नॉट. इसे सॉल्व करेंगे ये टर्म एज इट इज, बिकॉज ब्रैकेट सेज कि ब्रैकेट को हमें प्रायोरिटी बॉर्ड मास के थ्रू देना होगा. सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 5/2 मल्टीप्लाई बाय 4/9, राइट. माइनस 7/3, 5 2 जा 10, 9 4 जा 36, फाइनली इट इज माइनस 70 अपॉन 36, 3 6 जा 18, 3 3 जा 9 and 1 10. दिस इज योर LHS, राइट. इसको हम आगे चेक करेंगे कि ये सॉल्व हो रहा है. यस इट इज कैंसलिंग बाय 2. दोनों में कॉमन टर्म क्या है, 2, सो 2 से कैंसिल होगा,
तो यहाँ पर 70 जब 2 से कैंसिल होगा सो इट विल गिव द रिजल्ट -35, एंड 108 जब कैंसिल होगा सो इट विल गिव यू आंसर -35/54। अब हम राइट हैंड साइड सॉल्व करेंगे एंड अगर ये वही आंसर मिल रहा है देन इजिली वी कैन से प्रोडक्ट और मल्टीप्लीकेशन इज एसोसिएटिव, राइट। तो हम इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पर ब्रैकेट प्रायोरिटी ये है सो इट विल गिव यू रिजल्ट दिस, ये टर्म एज इट इज कॉपी, -35/12 मल्टीप्लाई बाय 2/9। इसको आप यही कैंसिल कर सकते, 2 1 2 2 6 12, सो योर आंसर इज -35/54। यस दे आर इक्वल बिकॉज LHS इक्वल्स टू RHS। यहाँ पर हम नॉट इक्वल नहीं कंटिन्यू करेंगे, इट इज वेरी फाइन, ठीक है। एक और क्वेश्चन लेंगे और फिर हम कंक्लूजन दे देंगे कि मल्टीप्लीकेशन इज एसोसिएटिव। बाकी इससे हमें पता चल गया है, बट एक और एग्जाम्पल प्रैक्टिस करेंगे सो दैट यू विल बी मोर कंफर्टेबल। 2/3 -6/7 4/5, ब्रैकेट की प्रायोरिटी इधर है। नाउ विल चेंज द प्रायोरिटी, 2/3 -6/7 मल्टीप्लाई बाय 4/5। मल्टीप्लीकेशन सॉल्व करना बहुत इजी है, 2/3 ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, नाउ आई एम राइटिंग डायरेक्टली न्यूमरेटर विल मल्टीप्लाई टू द न्यूमरेटर, -6 एंड 4 विल गिव यू 24 एंड 7 5 35। आगे बढ़ेंगे, 24 2 48, 3 5 15, 105, 35 3 105। नाउ विल चेक राइट हैंड साइड, 2 6 12, 7 3 21, फाइन, 12 4 48, 21 5 105। वी कैन क्लियरली सी दैट LHS equals to RHS आ रहा है, ठीक है। सो इट इज वेरीफाइंग दैट मल्टीप्लीकेशन इज एसोसिएटिव। नाउ फॉर डिविजन वॉट, जैसे मैंने आपको माइनस के लिए बताया सेम प्रोसीजर डिवाइड के लिए भी हम चेक करेंगे एंड चारों ऑपरेशन के लिए एसोसिएटिविटी हमें पता चल जाएगी। डिविजन 1/2 -1/3 2/5, ये हमारा LHS हुआ। नाउ RHS डिवाइड की ब्रैकेट की प्रायोरिटी चेंज हो जाएगी, 1/2 -1/3 2/5। ये इक्वल है नहीं, वी नीड टू वेरीफाई। अगर वेरीफाई हो रहे होंगे, प्रूफ हो रहा होगा, देन ओनली वी कैन से डिवाइड इज एसोसिएटिव, ठीक है। अभी हम कंक्लूजन नहीं दे सकते जब तक हम इसे सॉल्व ना करें। 1/2 डिवाइडेड बाय, इसको हम पहले सॉल्व करेंगे बिकॉज बॉडमॉस सेज फर्स्ट वी शुड ओपन द ब्रैकेट। -1/3 डिवाइड विल कन्वर्ट इन टू मल्टीप्लीकेशन, देन ये रेसिप्रोकेट हो जाएगा, ठीक है ना। पहले हम ब्रैकेट सिंप्लीफाई कर लेंगे, -1 -5 विल गिव यू -5, 3 2 6। नाउ अगेन वी नीड टू कन्वर्ट डिवाइड इनटू मल्टीप्लिकेशन, अगेन इट विल बी रेसिप्रोकेटेड, ठीक है ना। 1 6 6, 5 2 10, इसको आप आगे भी सॉल्व कर सकते हैं, 2 से कैंसिल आउट कर सकते हैं, 2 3 6, 2 5 10। तो ये हमारा LHS का आंसर आया, द रिजल्ट ऑफ LHS इज 3/-5, राइट। अब हम राइट पार्ट सॉल्व करेंगे एंड देन चेक करेंगे कि क्या रिजल्ट सेम आ रहे हैं। 1/2 डिवाइड को सॉल्व करने के लिए विल कन्वर्ट इनटू मल्टीप्लीकेशन, टर्म विल बी रेसिप्रोकेटेड, ये एज इट इज कॉपी ना। 1 3 3,
2 minus 1 is minus 2 divided by 2 upon 5. Again same procedure, 3 upon minus 2. Divide will replace multiplication, term will be reciprocated. It is giving 15 upon minus 4. Now see, this is your LHS and this is your RHS. Are they equal? No, they are not equal. ठीक है? So दोस्तों, हमने सारे चार operation जो हमारे पास होते हैं, उनके लिए associativity and commutativity with proof, जो हमने खुद ही proof किया and observe किया और देखा कि कौन सा operation associative है and कौन सा operation associative नहीं है. ठीक है? So divide is not associative and subtraction is not associative. Only plus means addition and multiplication is associative. As well as commutative के लिए भी यही same चीज हमने proof करके देखी. और जब हमने खुद proof किया, हमने अपना own question लेके solve किया, तो हमें ज़्यादा property clear हुई, right?